اور ان کا تعلق پاکستان میں جہلم کے علاقے سوہاوا سے ہے. ان کی ایک کتاب 2020 میں بھی منظر عام پر آ چکی ہے جس کا عنوان تھا جمہوریت اور جمہور کا کردار. اور محمد طارق صاحب صاحب ایک کتاب ہے جو جنہوں نے یہ کتاب تصنیف کی ہے. اور اس کتاب میں جو ہے انہوں نے دنیا کے مختلف ممالک میں جمہوری نظام کس طرح کام کر رہا ہے, وہاں کی سیاسی جو جماعتیں ہیں ان کے اندرونی تنظیمی ڈھانچہ کیسے ہیں, کس طرح کام کر رہی ہیں, سماج کو ایک نظام کے تحت کیسے لایا جا سکتا ہے, اس طرح کے جو تصورات ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں اس کتاب کے توسط سے. اور کتاب میں پر اظہار خیال کے لیے ہم نے ارباب علم و دانش کو دعوت دی ہے. سب سے پہلے میں ملتمس ہوں سی ای او شہید بھٹو فاؤنڈیشن پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر قائد جناب آصف خان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور کتاب پر اپنے تاثرات کا اظہار کریں. ویری وارم ویلکم ایوری بڈی. چار ہم نے رکھا تھا اور پانچ اسپیکرس کو دعوت دی تھی, اسپیکرز آگے ہیں تو ہم تقریب کا آغاز کرتے ہیں. مختصر سا میں, کیونکہ بہت سے نئے چہرے میں دیکھ رہا ہوں جو جہلم سے آئے ہیں, تو ان کو تعارف کرا دوں کہ ہماری فاؤنڈیشن کیا کرتی ہے اور اس کو کس نے بنایا ہے. یہ 2004 میں اس کا وجود ہوا اور محترمہ نے دبئی میں بیٹھ کے اس کی بنیاد رکھی, اور اس کا مینڈیٹ اور اس کا کام تھا کہ ملک میں ڈیموکریسی کو پروموٹ کرنا, ہیومن رائٹس کو پروموٹ کرنا, وومن رائٹس کو, یوتھ رائٹس کو, مینورٹی رائٹس کو, ان سب کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ فاؤنڈیشن بنائی گئی تھی. اور یہ فاؤنڈیشن باقاعدگی سے بحث و مباحثے کا اہتمام کرتی ہے, مکالمہ ہوتا ہے یہاں پہ. یہ اس ماہ ہمارا تیسرا فنکشن ہے. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی بھی تنظیم ایسی نہیں ہے اسلام آباد میں, اگر ہزاروں نہیں تو سینکڑوں ضرور ہوں گی, جو تواتر سے ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں. اوور فلو ہو گیا تھا, ایمبیسیڈر آیا تھا, سامعین کی تعداد بڑھتی کم ہوتی رہتی ہے لیکن ہم کرتے رہتے ہیں, کیونکہ یہی ان کی ہمارے آتھر کی کتاب میں بھی یہ لکھا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ ڈبیٹ سے اب دور جا رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, ڈبیٹ نہیں کرتے, بحث و مباحثہ نہیں کرتے, وہ تھڑے کی سیاست, وہ ٹی ہاؤس, وہ باہر بیٹھ کے چرائے میں باتیں کرنا سیاست کی اور دیگر امور پہ, وہ اس کا رواج اب نہیں رہا. تو ہم نے یہ رواج جو ہے اس کو بحال کرنے کی کوشش کی ہے, جس میں کافی حد تک ہم کامیاب ہوئے ہیں. اس کے بعد 23 کو ہے فائزہ فنکشن ہمارا قائد اعظم, ہیں جی 23, ہاں 23 کو ہم قائد اعظم یونیورسٹی میں کر رہے ہیں, کیونکہ ہم یہ بھی اب کوشش کرتے ہیں کہ مختلف دوسرے انسٹیٹیوشن میں بھی جایا جائے اور وہاں بھی اسی قسم کا سلسلہ شروع کیا جائے. تو وہاں ہم نے ڈومیسٹک وائلنس اور ہراسمنٹ خواتین کی جو ہے وہ ٹاپک رکھا ہے. تو یہ ایک مختصر سا تعارف تھا. تو کتاب جو میں نے تین رائٹر دے گئے تھے, ہم نے تقسیم کر دی, لیکن آج یہ ان ٹائم آ گئے تھے تو میں نے وہ کتاب پڑھ لی, تو تھوڑی سی میں نے دیکھ لی. تو کتاب بڑی دلچسپ ہے, بڑی بنیادی بیسک, تو اس لحاظ سے ان کی کتاب بہت اچھی ہے. ہر طالب علم کو ڈیموکریسی جو سمجھنا چاہتا ہے, سیکھنا چاہتا ہے, اس کو پڑھنی چاہیے. انہوں نے بڑی خوبی سے اس کا آغاز کیا کہ یہ تو بہت پہلے گریس کا, ایتھنس کا حوالہ دیا انہوں نے, کرائسٹ سے بھی پہلے بہت سی چیزوں پہ اتفاق ہو رہا تھا بادشاہوں کا کہ فریڈم ہونی چاہیے, لبرٹی ہونی چاہیے, فرٹینٹی رائٹس ملنے چاہیے. تو یہ ڈیموکریسی مطلب بہت پرانا اس کا ایک سلسلہ جاری ہے. اور پھر انہوں نے رائٹلی کہا میگنا کارٹا کا, ہندوستان کی گلوریس ریولیوشن, امریکہ کی ریولیوشن کا حوالہ دیا انہوں نے, فرانس کا دیا. تو یہ سب باتیں درست ہیں, لیکن جو اصل ڈیموکریسی ہے وہ 21ویں صدی میں اس کا آغاز ہوا, اور
1901 में बहुत कम ममालिक ऐसे थे जहाँ ये जो जिसको हम कहते हैं लिबरल डेमोक्रेसी जो दुनिया में राज थी, बहुत कम मुल्क थे, गालबन 122-124 मुल्क थे। और ख़वातीन को इन्होंने भी हवाला दिया, फिनलैंड ने सबसे पहले वोट का इख्तियार दिया, उसके बाद बरतानिया जिसकी एक तवील जदोजहद थी डेमोक्रेसी के लिए, उन्होंने शायद 32 या 33 में दिया। तो इसी तरह अमेरिका ने भी उसके बाद दिया। तो वो जो फुल फ्लेज डेमोक्रेसी है, क्योंकि ख़वातीन अगर उसमें नहीं हैं तो फिर तो वो फुल फ्लेज डेमोक्रेसी नहीं है, राइट ऑफ वोट नहीं है। तो ये बहुत देर के बाद ये मिला। और असल जो इसको अपलिफ्ट मिला, राइटर ने भी कहा, वो दूसरी जंग अज़ीम के बाद मिला। दूसरी जंग अज़ीम के बाद बड़ी तेज़ी से ममालिक जो हैं वो डेमोक्रेसी की तरफ गालिब हुए और बड़ी एक तेज़ी से ये सिलसिला फैलता रहा। फिर सोवियत यूनियन कलेप्स हुआ, ईस्ट यूरोप आज़ाद हुआ, फिर एक लहर आई, डेमोक्रेसी जो है वो बड़ी तेज़ी से ईस्टर्न यूरोप के ममालिक में फैली। जवाल आया, उसकी भी इन्होंने निशानदेही की है, लेकिन मैं भी आपको बताना चाहूँगा, अरब अवेकनिंग के बाद, जिसमें अरब अवेकनिंग हुई और मशरकी यूरोप में भी रोज़ रेवोल्यूशन, वेलवेट रेवोल्यूशन, ऑरेंज रेवोल्यूशन, ये बहुत से रेवोल्यूशंस आए जिन्होंने वहाँ डेमोक्रेसी को राइज किया। गो वो अपसेट हुए, रिवर्स हुए, और फिर अब का जो जिस पे हम जा रहे हैं 2022-24 में, अब डाउन स्लाइडिंग है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी बहुत तेज़ी से उसकी डाउन स्लाइडिंग हो रही है, और बहुत से ममालिक जो जहाँ जमहूरियत थी वहाँ भी एक अथॉरिटेरियन हाइब्रिड निज़ाम, एक ऑटोक्रेसी वो राइज हो रही है। और राइटर ने चाइना की भी बात की, वो मैं एंड में कर लूँगा थोड़ी सी, लेकिन ये जो डाउन स्लाइडिंग हुई है इससे डेमोक्रेसी कमज़ोर हुई है। और नया जो इंडेक्स आ रहा है उसमें जो वहाँ डेमोक्रेसी है ममालिक उसकी तादाद श्रिंक हो रही है, कम हो रही है। अब आप देखें जो ट्रंप का फेनोमेना है और जो सेंट्रल यूरोप में है और बहुत से जगहों पे, वहाँ वही अथॉरिटेरियन निज़ाम जो है वो राइज हो रहा है। तो ये जाहिर कर रहा है कि लोग डेमोक्रेसी से शायद खुश नहीं हैं। वोटों का टर्नआउट भी कम हो रहा है, यूरोप में बहुत ज़्यादा था, वहाँ भी कम हो रहा है। तो इससे ये एक बात ज़ाहिर होती है कि डेमोक्रेसी से लोग बेजार हैं, डिलीवरी नहीं हो रही, लोगों को वो जो तवक्कात थी डेमोक्रेसी के साथ वो पूरी नहीं हो रही। इसलिए आप देखें कि ट्रंप जो है वो पहले भी जीत गया था, अब फिर तमाम जो स्पेकुलेशन हैं वो ये ज़ाहिर कर रही हैं कि वो फिर जीत जाएगा। तो वो एक अथॉरिटेरियन है, वो बिल्कुल लिबरल डेमोक्रेसी पे बिलीव नहीं करता, और लिबरल डेमोक्रेसी जो है वो वीक हो रही है, इलिबरल डेमोक्रेसी जिनको कह लें वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रही है, उभर के आ रही है आगे। तो ये एक लम्हा फिक्रिया है, सोच विचार की ज़रूरत है कि डेमोक्रेसी में क्या खामियां रह गई, जो लोग क्या कमज़ोरियां समझते हैं, जो लोग पीछे हट रहे हैं। आपने ज़िक्र किया चाइना का, कि चाइना में भी एक शख्सी हुकूमत है और वहाँ इजहार राय की आज़ादी नहीं, और भी ममालिक का आपने हवाला दिया, सिंगापुर का, ताइवान का, लेकिन इन मुल्कों में बहरहाल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी ज़रूर है। चाइना में भी इस वक्त जो है वो जो ग्रोथ हो रही है, जिस तेज़ी से हो रही है, उसने सबको चौंका दिया है, कोई तस्वर भी नहीं कर सकता था। और उस निज़ाम की भी मैंने स्टडी की है, उसको आप ठीक है कह सकते हैं कि वहाँ शख्सी आज़ादी नहीं है, लेकिन वहाँ की जो कम्युनिस्ट पार्टी बरसर इक़्तदार है उसकी, वो पूरी दुनिया की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उसके मेंबरानों मेंबरान की तादाद करोड़ से भी ज़्यादा है,
और लोग वहाँ जो लोग समझते थे कि अपसेट हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, लोग शख्सी आज़ादी मांगेंगे, अज़हार राय की आज़ादी मांगेंगे, उनसे बगावत कर देंगे, कम्युनिस्ट पार्टी टूट फूट जाएगी, लेकिन वो दिन ब दिन और मज़बूत हो रही है। वहाँ जो रेट्स लग रहे हैं अदाद व शुमार में, सबसे ज़्यादा अगर आवाम खुश हैं तो वो चाइना की हुकूमत से खुश हैं, अपनी हुकूमत से खुश हैं। और वो इसलिए खुश हैं कि एक तो उन्होंने करोड़ों लोगों को अपलिफ्ट किया है, इकोनॉमिक राइट्स दे के, इकोनॉमिक इंसाफ करके। आपने माओ का भी जिक्र, कार्ल मार्क्स का भी जिक्र किया, तो कार्ल मार्क्स भी यही कहता था कि डेमोक्रेसी जो है वो जहाँ पावर्टी होगी, गुर्बत होगी, अंडर डेवलपमेंट होगी, वो वहाँ लोगों को राइट्स नहीं मिलेंगे, कभी भी नहीं मिलेंगे। तो डेमोक्रेसी जो है वो परवान नहीं चढ़ सकती। तो चाइना में उन्होंने लोगों को कम पता है, क्योंकि वेस्ट का ज़्यादा प्रोपोगंडा है, वो बहस मुबासा करते हैं। उन्होंने एकेडमिक लोगों को जो वहाँ के दानिश्वर हैं उनको अपनी पार्टी का मेंबर बनाया, और वहाँ जब कभी कोई अनरेस्ट होता है तो वो फौरी इंटरवीन करते हैं कि इसकी क्या बुनियाद है, और उस मसले को हल करते हैं। वो मसला हल करके उसको सबसाइड कर देते हैं। एक बहुत बड़ा हुआ था चैनवन स्क्वायर वाला, लेकिन उसके बाद वो बहुत मुतात हो गए, और उन्होंने कोई अनरेस्ट जो है, ये भी था कि कोस्टल एरिया ज़्यादा डेवलप्ड हो गए हैं, इंटीरियर में डेवलपमेंट नहीं है, वो बगावत कर देंगे, लेकिन उन्होंने थर्स्टी जो है वो इंटीरियर पे कर दिया कोस्टल एरिया के बाद, और वहाँ भी बड़ी तेज़ी से डेवलपमेंट जारी। लेकिन मैं उनकी वकालत नहीं करता, उनमें भी बहरहाल कमज़ोरियाँ हैं, वो शख्सी आज़ादी नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की जो आपने मिसाल दी है, पाकिस्तान में तो कभी भी उस किस्म की डेमोक्रेसी नहीं आई जो आपने डेफिनेशन की है। आपने बड़ी अच्छी तरह कहा कि इंटरनल पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी डेमोक्रेसी नहीं है। इस पे सोच विचार की ज़रूरत है कि हमारे इंटरनल जो पार्टी सिस्टम है वो इतना क्यों कमज़ोर है, क्योंकि हमने जो इनहेरिट ही की थी 47 के बाद कांग्रेस की, तो एक बड़ी हिस्ट्री थी, मुस्लिम लीग की भी हिस्ट्री थी, लेकिन वो एक अवामी पार्टी नहीं बन सकी थी। अवामी पार्टी वो बनी है 47 से पहले, तारीख उन्होंने चलाई आज़ादी के लिए, और वो अपनी पर्ची भी कम की, चार आने की पर्ची कर दी। उस वक़्त उनकी तादाद मेंबरशिप की बड़ी है, लेकिन फिर जब पाकिस्तान बन गया तो फिर वहाँ एक जागीरदारों का और मौका परस्तों का उस पर कब्ज़ा रहा। इससे बेहतर तो रिपब्लिकन पार्टी थी, जो यूनियनिस्ट पार्टी थी वो बड़ी अच्छी थी, उन्होंने पेजेंट्स राइट के लिए भी मूवमेंट चलाई, और एक ऐसा वक्त भी था कि उनके मेंबरान की तादाद 1,00,000 हो गई थी। तो मुस्लिम लीग हमें कमज़ोर मिली, और कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं बनी, और जो पार्टीज़ बनती रहीं उसमें इंटरनल डेमोक्रेसी इसलिए भी नहीं आई कि इंटरवेंशन होती रही। कोई भी सिस्टम पूरी तरह चला नहीं, कोई आइन नहीं, 56 का आया ख़त्म हो गया, वो 1935 वाले एक्ट से चलते रहे 7-8 साल, 62 का आया ख़त्म हो गया। तो ये एक बुनियादी वजह है ताहिर साहब, जो यहाँ पे इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं चल सकी। लेकिन फिर भी बहरहाल हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ में इंटरनल डिबेट ज़रूर होती है। पीपल्स पार्टी की भी सेंट्रल कमेटी है, उन नून की भी है, बाबर साहब इस पर रोशनी डालेंगे, ये मेंबर हैं, वहाँ इंटरनल डिबेट ज़रूर होती है, और बड़ी खुल के तनकीद भी होती है, क्रिटिसिज्म भी होता है। तो ये इसमें कुछ टाइम लगेगा कि ये पॉलिटिकल पार्टीज मैच्योर हो जाएंगी, लेकिन यहाँ जब तक डेमोक्रेसी पूरी तरह राइज नहीं होगी, इस वक्त भी हाइब्रिड डेमोक्रेसी है, और वो हाइब्रिड डेमोक्रेसी यही है कि पीछे से कंट्रोल किया जा रहा है। एक ज़िले के DSP या SP के तबादले के लिए भी कोर कमांडर का है, वो ग्रीन सिग्नल चाहिए होता है कि वो ग्रीन सिग्नल देगा तो कोई DSP या DPO या DC जो है वो तब्दील होगा। तो वो आज़ादी नहीं है हमें, और उस आज़ादी के लिए इमरान खान जो जद्दोजहद कर रहा है वो भी अपनी शख्सी जद्दोजहद कर रहा है। वो सिर्फ ये कह रहा है कि मैं ठीक हूँ, अब मुझे इक्तदार मिले। पहले भी वो उनके ज़रिए आया था इक्तदार में, अब भी उनके साथ वो जो कहता है कि बातचीत करें।
तो वो भी इसी हवाले से कि फ़ौज के साथ साजबाज करके हर पॉलिटिकल पार्टी की कोशिश होती है। तो पाकिस्तान में ये हाइब्रिड निज़ाम राइज है, बड़ा स्ट्रॉन्ग है। लोग कहते हैं ख़त्म हो जाएगा, लोग जाग उठे हैं, इस्टेब्लिशमेंट विड्रॉ कर जाएगी, रिट्रीट कर जाएगी। लेकिन मैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर पुराना, कम अज़ कम हमारी ज़िंदगी में ये काम नहीं होगा, क्योंकि ये मुल्क जो है ये फ़ौज के लिए बना था, बाकी तो मुल्कों की फ़ौज होती है, ये फ़ौज का मुल्क है। तो ये इतनी जल्दी वो मरात, वो जो सब चीज़ें हैं उससे विड्रॉ नहीं करेंगे। कोई टाइमली थोड़ा सा रिलीफ देंगे भी, लेकिन वो असल कंट्रोल अपने पास ही रखेंगे। तो आपकी किताब बड़ी अच्छी है और हर तालिब इल्म को पढ़नी चाहिए। आपने बड़ी बुनियादी बातें लिखी हैं इस पर, डेमोक्रेसी के लिए, मकामी हुकूमतों का भी जिक्र किया है और बाकी भी सारा आपने लिखा है कि कहाँ कहाँ डेमोक्रेसी, अमेरिकन सिस्टम कैसा था। तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ और इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ।